भाई साहब वीडियो बनाने के लिए मैं कहाँ बैठा हूँ, देखिए अभी यहाँ पर, और यहाँ का नज़ारा कितना सुंदर है। आप लोग देखिए यहाँ पे मौसम गाइस झुमरा पहाड़ का देख के दिल गार्डन गार्डन हो रहा है यार। और मेरा ड्राइवर भैया नीचे इधर गाड़ी चला रहा है, देखो।